हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरे चैनल पे स्वागत है आप सबका। ये मेरी देसी पोल्ट्री फार्म जो सोनाली बोलते हैं, ये मेरा छोटा सा फार्म है। एक महीना हो गया। बॉडी वेट 300 ग्राम, 350 ग्राम, 250 ग्राम, 200 ग्राम ऐसे वेट आया है 30 दिनों में। और देखिए ये देखिए चढ़ के घास खा रहे हैं। कितना ऊपर चढ़ गया ये बर्ड। बहुत ही अच्छा लग रहा है देख के। 300 ग्राम बॉडी वेट हुआ है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर करें। कमेंट्स भी करें। कुछ जानकारी चाहिए तो